अस्सलामुअलैकुम व्यूअर्स, उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। आज मैं आपको बताऊँगा कि अगर आपके मोबाइल के स्पीकर की आवाज़ कम हो जाती है तो आप उसे कैसे ठीक कर सकते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपसे गुजारिश करता हूँ कि अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को भी दबा लें ताकि जो भी हमारी नई वीडियो आए वो आप तक बआसानी पहुँच सके। चलते हैं जी वीडियो की तरफ। आज मेरे पास जी एक सैमसंग का मॉडल मौजूद है, ओल्ड मॉडल है और इसकी स्पीकर की आवाज़ बहुत कम हो चुकी है, फ्रंट वाले स्पीकर की भी और बैक वाले स्पीकर की भी। मैं आपको बताऊंगा कि आप किसी भी मॉडल की, आपके पास वीवो है, चाहे ओप्पो है, चाहे इन्फिनिक्स है, चाहे टेक्नो है, चाहे मोटरोला है, चाहे आईफोन है, जोन सा भी मॉडल है ना, आप उसकी स्पीकर की आवाज़ कैसे ठीक कर सकते हैं आज मैं आपको बताऊंगा जी। सबसे पहले जो काम है जी, आपने सबसे पहले ये चेक कर लेना है कि आपका जो मोबाइल है उसके स्पीकर के अंदर आप ध्यान से देखेंगे तो डस्ट होगी, आपको नज़र आ रही होगी, डस्ट जिसे मिट्टी बोलते हैं। वो मसला ये होता है जी, आजकल के ज़्यादा लोग कहते हैं जी हमारा मोबाइल तो डस्ट वगैरह में जाता ही नहीं है, वैसी आवाज़ कम हो जाती है। ये इस तरह का कोई मसला नहीं बनता, सिर्फ मसला यही बनता है कि हम मोबाइल चला रहे होते हैं, अक्सर कहीं बैठ जाते हैं, धूल मिट्टी की वजह से वो हमारे का अगर हम कॉल पे बात करते हैं तो हमारे स्पीकर की आवाज़ बहुत कम आवाज़ उनकी बहुत कम आती है और हमारी भी बहुत कम जाती है माइक की वजह से। और हम सॉन्ग वगैरह या वीडियो वगैरह देखते हैं तो बड़े स्पीकर की आवाज़ भी बहुत कम आती है। चलते हैं जी वीडियो की तरफ। अब मैं आपको बताता हूँ आपने सबसे पहले क्या करना है। आपके पास पेट्रोल मौजूद होना चाहिए, पेट्रोल या एमबीसी आपके पास होनी चाहिए। आपने इस तरह ब्रश के ऊपर लगा देनी है। उसके बाद आपने ये आपको नज़र आ रहा होगा जिसका स्पीकर, इसके ऊपर इस तरीके से बिल्कुल आराम से आपने इस तरह लगाना है, इसे सफाई करनी है आपने इस तरीके से, ठीक है। अच्छी तरह सफाई कर लेनी है। इसी तरह आपने माइक को भी हल्की हल्की कर लेनी है और बैक स्पीकर की भी जाली उतार के आप जैसा आपका दिल चाहे, अगर इधर है तो आपने इस तरीके से कर लेनी है। आपने अच्छी तरह इस तरीके से सफाई करने के बाद आपने ये देख लेना है कि अभी तक इसमें डस्ट है या नहीं। अगर अभी भी उसमें डस्ट है तो आपने एक बारीक सुई ले लेनी है या बारीक ट्यूज़र, जो बिल्कुल बारीक ही होनी चाहिए। अगर वो ज़्यादा मोटी होगी तो वो काम नहीं करेगी, क्योंकि हमें तो सफाई चाहिए ना, इसलिए। ये देख सकते हैं मेरे पास एक ट्यूज़र मौजूद है जी, बिल्कुल बारीक है। आपने इस तरीके से ये इस पॉइंटों के अंदर जो मिट्टी या डस्ट वगैरह हो, इस तरीके से आपने सफाई कर लेनी है। एक एक पॉइंट के ऊपर अभी भी रह जाए फिर भी आपने अच्छी तरीके से कर लेनी है। और इसी तरीके से आपने हैंड फ्री वाले जैक में, अगर हैंड फ्री नहीं लगती तो इसी तरीके से हैंड फ्री वगैरह जो भी आपका, इस तरीके से आप इसे सफाई करके चला सकते हैं। और फिर अगर फिर भी आवाज़ कम होती है तो फिर इसके स्पीकर या माइक जिसकी भी आपका मसला है तो आप वो चेंज ही होगा, जो स्पीकर है या माइक है या ये दूसरा ऊपर वाला स्पीकर है, कॉल स्पीकर, ठीक है। मैं आपको आज बता दिया है कि अगर आपके मोबाइल का स्पीकर की आवाज़ कम हो जाती तो आप इस तरीके से उसे तेज़ कर सकते हैं। और अक्सर आपने देखा होगा जी, जो स्पीकर के अंदर डस्ट चली जाती है, आपने ब्रेक ट्यूज़र के साथ इस तरीके से अच्छी तरीके से सफाई कर लेनी है। इस तरीके से करने के बाद आपका मोबाइल जी बिल्कुल ठीक हो जाएगा। उम्मीद करता हूँ कि आपको वीडियो हमारी पसंद आई होगी। ऐसी वीडियो और देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को भी दबा लें ताकि जो भी हमारी नई वीडियो आया करे वो आप तक बआसानी पहुँच सके। अल्लाह हाफिज़।